अरे नासिर, शर्ट तो बड़ी चमक रही है, शादी हो गई है ना? बट इस गर्मी में स्वेटर? सर वो तबीयत नहीं ठीक। टेक केयर। आ गया मेरा बच्चा। अस्सलाम वालेकुम। बेटा इस गर्मी में स्वेटर? अबू वो सुबह सर्दी लग रही थी। बेटा तबीयत तो ठीक है? ठीक है, मैं चेंज करके आता हूँ। थैंक यू। आइंदा शर्ट या तो थोड़ा टाइम रख के जलाना या फिर यहाँ कहीं नीचे से जला लेना, क्योंकि इस महीने के बाद ये स्वेटर नहीं चलेगा। हाँ सॉरी। अब इंसान कोई मशीन तो है नहीं जो परफेक्ट हो। हमारी वॉशिंग मशीन्स कपड़े तो आपके चकाचक चमका देंगी। हाँ, अगर बीवी से कुछ जल जला जाए तो संभाल लेना। कैनवुड, खुश रहो।